इन खनन माफिया के कारण दिल्ली के लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर चलना पड़ सकता है। इसका कारण है ये अरावली की पहाड़ियां, जिनका विस्तार गुजरात से राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली तक है। ये जो राष्ट्रपति भवन आप बना हुआ देख रहे हैं, ये भी एक अरावली के हिस्से पर बना है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है कि अरावली की पहाड़ियां उन्हें ही माना जाएगा जिनकी ऊंचाई 100 मीटर से ऊपर है, यानी कि जिन पहाड़ियों की ऊंचाई 100 मीटर से नीचे है उन्हें अरावली नहीं माना जाएगा। यानी कि उन जगहों पर खनन माफिया खनन कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि अरावली की 90% पहाड़ियां 100 मीटर से कम है, यानी कि मात्र 10% पहाड़ियां हैं जिनकी ऊंचाई 100 मीटर से ऊपर है या फिर 100 मीटर। यानी कि इसके हिसाब से अरावली की 90% पहाड़ियां साफ हो जाएंगी। और जब ये पहाड़ियां खत्म होंगी तो वहाँ के पेड़ पौधे खत्म होंगे, जीव जंतु खत्म होंगे, वातावरण पर प्रभाव पड़ेगा, लोगों को दिक्कत होगी, यानी कि पूरा का पूरा इकोसिस्टम ही बदल जाएगा।